देखिए, ये काम मुझे मिल जाए तो मैं इसे कभी ना छोड़ूं। अब आप ही देख, यह लड़का कितने मजे से इस घास को काट रहा है, जो देखने में कितना सेटिस्फाइंग लग रहा है, मानो इसने इस काम में महारत हासिल किया हो। बस मशीन से काटते जाओ और ये टूल तो मजदूरों के लिए वरदान है। बस इसको खोलो और इसमें एक ईंट की जगह 6 ईंट एक साथ चले जाएंगे, है ना अमेजिंग। और इस मशीन को देखिए, ये किसान भाइयों का काम आसान कर देगी, क्योंकि इसमें अगर ईएसपी जलता हुआ गेहूं का पूरा उसमें डालेंगे, कुछ ही सेकंड में यह गेहूं अलग और भूसे को अलग कर देगी। और चरी को डालो तो कितना मस्त तरीके से काट रही है। ऐसी मशीनें हमारे देश में होनी चाहिए।